ये L5S1 है। ये डिस्क यहाँ से अंदर शिफ्ट कर रही है, यही दिख रहा है मैम। इसको हम वापस अंदर धकेल रहे हैं। यहाँ से ये देखिए जो लॉर्डोटिक कर्व बढ़ गया है, कैनाल स्टेनोसिस होने से है ना, ये स्टेनोसिस इनको डिस्क को इम्पिक कर रहा है, और यहाँ से पोस्टीरियो सेंट्रल और पोस्टीरियो लेटरल डिस्क बल्स जा रहा है, जिसमें एक्सट्रूडेड है डिस्क की। लंबा सांस लेंगे, हल्का छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे। ये जो है L5S1, इसमें हम डिस्क को हल्का छोड़ूंगा, बिल्कुल शरीर, सांस लेंगे, सांस लेंगे, हल्का यहाँ से डाउन। ये हम 90 डिग्री थ्रस्ट दे रहे हैं इसमें, L4 L5 और L5S1 को ढीला छोड़ेंगे मैं, हल्का फ्री, मिड थोरेकिक। आइए प्लीज।